Good morning, students. So in a previous lecture we had discussed about the valency of various elements such as carbon, valency of carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen and halogen, as well as we had discussed about the magic numbers. By using the magic numbers, how to determine the atomic number of elements in group of the periodic table. Hopes आपने इस magic number को apply किया होगा, use किया होगा कुछ other groups के लिए periodic table में से. Okay, now let us discuss today about the hybridization of carbon. Carbon ऐसा element है which shows the various types of hybridization. Carbon, it undergoes sp3 hybridization, it undergoes sp2 hybridization, it undergoes even sp hybridization also. Carbon एक ऐसा element है जो तीनों भी type show करता है. Then how to identify, how to recognize the type of hybridization of carbon in particular compound? This is very important. So let us discuss about these hybridization of carbons and how to assign the hybridization of carbon in various organic compounds. So see here, the valency, as you know, the valency of carbon is 4. Carbon की valency कितनी होती है? 4 होती है. हमने इसके previous lecture में discuss किया है. The valency of carbon is 4. So this 4 valency of carbon, it may be satisfied by carbon single bond carbon. कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन, कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड हो सकता है. देन दिस कार्बन हैज वन सिंगल बॉन्ड, सेकंड सिंगल बॉन्ड, थर्ड सिंगल बॉन्ड, दिस वन हैविंग सिंगल सिंगल सिंगल. ठीक है, सो ईच कार्बन हैविंग सिंगल बॉन्ड मींस द वैलेंसी ऑफ दिस कार्बन एज वेल एज दिस कार्बन इज सैटिस्फाइड बाय सिंगल बॉन्ड. इन दिस कंपाउंड दिस कार्बन there is a double bond carbon. Okay, now carbon carbon is binded by a double bond. This is called to be carbon double bond carbon or doubly bonded carbons, doubly bonded carbons. Now this carbon, देखो इस carbon को दो bond है, इस carbon को दो bond है, means इसको और दो bond की जरूरत है. So we represent like this diagram. ठीक है, again the valency of this carbon, if carbon is having a triple bond, carbon triple bond carbon, then this carbon needs one more valency has to be satisfied, there should be one more bond. So this carbon has a 1, 2, 3 and fourth bond, this carbon has 1, 2, 3 and fourth bond. Samajh rahe ho? To in tino bhi structures mein carbon ki valency, each carbon ki valency satisfied hai. सेटिस्फाइड है. देखो और एक यहां पर हम स्ट्रक्चर निकालते हैं, जनरल स्केलेटन निकालते हैं, जैसे कि समझो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, डबल बॉन्ड कार्बन, हियर इज लाइक दिस. ओके, मींस दिस सेंट्रल कार्बन इट इज हैविंग टू डबल बॉन्ड्स ऑन द बोथ साइड, इट हैज अ डबल बॉन्ड, डबली बॉन्डेड कार्बन. कार्बन इस साइड में भी डबल बॉन्ड है, इस साइड में भी डबल बॉन्ड है. ठीक है, अब देखो यहां पर हम डिस्कस करते हैं कि दीज स्ट्रक्चर्स आर प्रेजेंट इन विच ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एंड देन वी विल गो फॉर द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ ईच कार्बन एटम. तो देखो ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्केलेटन है कार्बन का, इट इज प्रेजेंट इन अल्केन्स. अल्केन्स में होता है this structure, carbon double bond carbon, it is present in alkenes. This carbon triple bond carbon, it is present in alkynes. Alkynes. And if carbon having a two double bonds on both sides, this system is called as alenes. अलिंस बोला जाता है. ठीक है, ओके,
अब देखते हैं इनका हाइब्रिडाइजेशन कैसे आइडेंटिफाई करने का. सो रिमेंबर व्हेनेवर कार्बन द टेट्रावेलेंसी ऑफ कार्बन इज सैटिस्फाइड बाय सिंगल बॉन्ड लाइक इन दिस मॉलिक्यूल सी कार्बन द वैलेंसी फोर वैलेंसी ऑफ दिस कार्बन इज सैटिस्फाइड बाय सिंगल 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 सिंगल. चारों भी वैलेंसी सिंगल बॉन्ड से सैटिस्फाई हो रहे हैं. इसका मतलब द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ दिस कार्बन इज sp3. याद रखो क्या होता है sp3 हाइब्रिडाइजेशन. इस कार्बन का भी वैलेंसी सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड से सैटिस्फाई हुआ है. इसका मतलब इसका भी हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp3 हाइब्रिडाइजेशन है. कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है sp3 हाइब्रिडाइजेशन. ठीक है. अब देखो अल्किन्स में रिमेंबर जिस कार्बन को डबल बॉन्ड अटैच होता है डबली बॉन्डेड कार्बन. मतलब देखो ये वाला कार्बन इस साइड में सिंगल बॉन्ड है लेकिन इस साइड में एक डबल बॉन्ड है. इस कार्बन को भी एक डबल बॉन्ड है सिंगल बॉन्ड. कार्बन हैविंग डबल बॉन्ड इट्स अ हाइब्रिडाइजेशन होता है sp2. क्या होता है sp2. इस कार्बन का भी हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा sp2. क्या रहेगा sp2. समझ रहे हो. तो डबली बॉन्डेड डबल बॉन्ड जब कार्बन को रहेगा तो उसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन. इसमें देखो व्हेन कार्बन हैविंग अ ट्रिपल बॉन्ड देन इट्स हाइब्रिडाइजेशन इज sp. क्या होता है sp हाइब्रिडाइजेशन. इसका भी क्या रहेगा sp हाइब्रिडाइजेशन. समझ रहे हो. कार्बन ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन sp हाइब्रिडाइजेशन. अब इसमें देख सकते हो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा. कार्बन डबल बॉन्ड है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp2. करेक्ट sp2 जैसे हमने यहां पर देखा है डबल बॉन्ड कार्बन को डबल बॉन्ड है तो sp2. कार्बन को सिंगल बॉन्ड सिंगल सिंगल पूरे के पूरे चार बॉन्ड सिंगल बॉन्ड्स है तो कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp3 है. अब इस कार्बन का क्या रहेगा इसको भी सिंगल सिंगल और एक साइड में डबल बॉन्ड है तो इसका भी रहेगा sp2. ठीक है. अब देखो ये जो कार्बन है मिडल वाला इसको दो डबल बॉन्ड्स है दोनों साइड में डबल बॉन्ड है ठीक है. तो जब इस तरह का कार्बन आपके कंपाउंड में रहेगा तो उसका हाइब्रिडाइजेशन होता है sp. याद रखो उसका हाइब्रिडाइजेशन होता है sp हाइब्रिडाइजेशन होता है. समझ रहे हो. तो यहां पर देखो कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन कार्बन हैविंग ऑन बोथ साइड्स अ डबल बॉन्ड है ना. तो इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp3 डबल बॉन्ड है तो रहेगा sp2 ट्रिपल बॉन्ड है तो रहेगा sp हाइब्रिडाइजेशन और दोनों साइड में डबल बॉन्ड है तो इसका रहेगा sp हाइब्रिडाइजेशन. समझ रहे हो. तो एग्जांपल देखते हैं हम तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो. तो बच्चों एग्जांपल देखते हैं. जैसे कि समझो यहां पर सी एस थ्री नंबर वन CH डबल बॉन्ड CH2 CH2 डबल बॉन्ड CH2 और CH2
here is a double bond. डबल सिंगल ठीक है. देखो कुछ एग्जाम्पल आपके सामने हैं. इस एग्जाम्पल में देखो CH3 सिंगल बॉन्ड CH3 बहुत सिंपल एग्जाम्पल है. आपको इसका नाम भी पता होगा क्या है CH3 मतलब है C2H6. क्या है C2H6 क्या होता है इथेन का स्ट्रक्चर है इथेना बोलो. तो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा जैसे कि तीन हाइड्रोजन है इसका स्ट्रक्चर ऐसे होता है कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन सिंगल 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 हाइड्रोजन. दिस इज एन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला. इसका क्या है ये स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है इस तरह होता है. तो कार्बन सभी के सभी बॉन्ड सिंगल बॉन्ड है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा इस कार्बन का sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगा. तो इसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp3 ठीक है. इस कार्बन का sp3 ठीक है ओके. इसमें देखो इस कार्बन को तीन हाइड्रोजन है मतलब यहां पर सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन यहां पर भी क्या है सिंगल बॉन्ड है. तो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा चलो इसको एक्सपांड करते हैं इस तरह कार्बन सिंगल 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 कार्बन यहां पर है डबल कार्बन यहां पर है डबल तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे हाइड्रोजन हाइड्रोजन ठीक है. इसको एक हाइड्रोजन अटैच है यहां पर हाइड्रोजन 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 तो इसको हमने एक्सपांड किया. तो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा फिर अभी इस कार्बन का सभी के सभी सिंगल बॉन्ड है तो बोलो हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp3 हाइब्रिडाइजेशन. अब इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा सिंगल सिंगल लेकिन यहां पर डबल बॉन्ड है मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन. इस कार्बन का सिंगल सिंगल लेकिन यहां पर डबल है इस साइड में तो इसका रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन. समझ रहे हो मींस इस कंपाउंड में इसका नाम क्या है प्रोपीन. क्या नाम है इसका प्रोपीन. अल्किन का एग्जांपल है. तो जिस कार्बन को डबल बॉन्ड है उस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन. समझ रहे हो तो इसी का हमने स्ट्रक्चर यहां पर निकाला है आप लोग समझ सकते हो ठीक है. नेक्स्ट एग्जांपल इसमें देख सकते हो दिस इज एन स्ट्रक्चर ऑफ इथीन. इथीन का स्ट्रक्चर है तो इसको एक्सपांड करते हैं जैसे कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन ठीक है H2 मतलब सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन यहां पर एक हाइड्रोजन है यहां पर एक हाइड्रोजन है. इस कार्बन को भी सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन हाइड्रोजन ठीक है. अब देखो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन जैसे कि इसको एक डबल बॉन्ड है क्या रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन. इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन डबल बॉन्ड है क्या रहेगा sp2 हाइब्रिडाइजेशन राइट sp2 दोनों कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp2 हाइब्रिडाइजेशन है ठीक है. साइक्लिक रिंग है साइक्लिक कंपाउंड है तो इसका यहां पर मैंने स्ट्रक्चर एक्सपांड किया है. देखो हम देखेंगे आगे बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर इसे बोला जाता है बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर. बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करते हैं उनके मीनिंग क्या होते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे लेकिन यहां पर शॉर्ट में बताता हूं. जैसे कि यहां पर जो है इसका मतलब है CH2. देखो इस कार्बन की वैलेंस सेटिस्फाई हो रही है दो हाइड्रोजन यहां पर ऐसे ड्रॉ करता हूं यहां पर क्या है दो हाइड्रोजन है यहां पर दो हाइड्रोजन है यहां पर भी दो हाइड्रोजन है. समझ रहे हो CH2 CH2 CH2. आप चेक करो हर किसी कार्बन की वैलेंस से सेटिस्फाई हो रही है या नहीं हो रही. देखो कार्बन 1 2 3 4 बॉन्ड है सेटिस्फाई हो गई. इस कार्बन को 1 2 3 4 चार बॉन्ड से सेटिस्फाई है. इस कार्बन को 1 2 3 4 चार बॉन्ड है वैलेंस इज सेटिस्फाइड ठीक है. अब देखो इस तीनों कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन असाइन करते हैं. देखो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा जैसे कि सभी के सभी सिंगल बॉन्ड है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा sp3 हाइब्रिडाइजेशन ठीक है. इस कार्बन का सभी के सभी सिंगल बॉन्ड है जब सिंगल बॉन्ड होते हैं तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है
sp3 हाइब्रिडाइजेशन, इस कार्बन का भी sp3 हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है ओके। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसका नाम है साइक्लोप्रोपेन, क्या है ये साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोप्रोपेन ओके, इज इट क्लियर। नेक्स्ट एग्जांपल सी, दिस इज अगेन साइक्लिक स्ट्रक्चर, तो इसको हमको एक्सपांड करना है, तो एक्सपांड करके देखो, अब यहां पर कार्बन रहेगा, जो जॉइंट है वहां पर क्या रहेगा, कार्बन रहेगा, यहां पर भी कार्बन है, यहां पर भी कार्बन, कार्बन कार्बन और कार्बन। अब यहां पर ऑलरेडी दो बॉन्ड है, मतलब इसको यहां पर दो हाइड्रोजन अटैच रहेंगे CH2, यहां पर ऑलरेडी दो बॉन्ड है, मतलब कार्बन को दो हाइड्रोजन रहेंगे, यहां पर भी दो हाइड्रोजन, यहां पर दो हाइड्रोजन, यहां पर ऑलरेडी एक दो तीन बॉन्ड है, मतलब यहां पर एक ही हाइड्रोजन अटैच रहेगा, यहां पर एक दो तीन बॉन्ड है, मतलब कार्बन को एक ही हाइड्रोजन अटैच रहेगा, समझ रहे हो। तो इसका स्ट्रक्चर हम यहां पर निकालते हैं, देखो कार्बन सिंगल बॉन्ड, कार्बन कार्बन कार्बन, यहां पर है डबल बॉन्ड, ठीक है, इसको एक हाइड्रोजन है, इसको एक हाइड्रोजन है, इसको दो हाइड्रोजन, इस कार्बन को टू हाइड्रोजन, इस कार्बन को भी टू हाइड्रोजन, इस कार्बन को भी टू हाइड्रोजन, समझ रहे हो। अब देखो सिक्स कार्बन से रिंग में ईच कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन आपको असाइन करना है, ठीक है। तो इस कार्बन का सिंगल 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 सिंगल, सभी के सभी सिंगल बॉन्ड है, हाइब्रिडाइजेशन कौन सा रहेगा sp3 हाइब्रिडाइजेशन, इसका क्या है sp3, ये वाला देखो सिंगल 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 सिंगल, ये वाला भी क्या है sp3, दिस वन सिंगल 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 sp3, सिंगल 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 सिंगल, इसका भी क्या रहेगा sp3। अब यहां पर देखो सिंगल सिंगल डबल, सिंगल सिंगल डबल, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा sp2, सिंगल सिंगल डबल, इसका क्या रहेगा sp2, मींस इसमें दो कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है और फोर कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड है, ठीक है। देन दिस वन, ये तो आपको पता है ये स्ट्रक्चर है बेंजीन का, है ना, बेंजीन मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर है, और इसका फॉर्मूला होता है C6H6। ये जो है इसका नाम होता है साइक्लो हेक्सीनर, ENE, क्योंकि डबल बॉन्ड है यहां पर, ठीक है। बेंजीन, अब इसको एक्सपांड करते हैं, देखो इस कार्बन को कितने बॉन्ड है, देखो यहां पर सिक्स कार्बन से, जो मैं डॉट दिखा रहा हूं यहां पर सिक्स कार्बन, एकदम के जो सिक्स कॉर्नर से सिक्स बॉन्ड से, अब इस कार्बन को कितने बॉन्ड है, एक दो तीन, कितने बॉन्ड कम है, एक बॉन्ड कम है, एक वैलेंस से सेटिस्फाई हुए, तो एक वैलेंस से सेटिस्फाई करेगा कौन करेगा, यहां पर हाइड्रोजन करेगा, मतलब यहां पर क्या है CH है, यहां पर भी CH, यहां पर भी क्या रहेगा CH, समझ रहे हो। तो इसका स्ट्रक्चर एक्सपांड करते हैं, देखो कार्बन देखो कार्बन सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन, ठीक है, और इसमें क्या है यहां पर है डबल बॉन्ड, सिंगल डबल सिंगल डबल, एंड ईच कार्बन हैविंग वन हाइड्रोजन, सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, यहां पर भी आएगा हाइड्रोजन, यहां पर भी आएगा हाइड्रोजन, ठीक है। अब बोलो मुझे कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या रहेगा, एक डबल बॉन्ड है इसको, मतलब क्या है sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, इस कार्बन का सिंगल सिंगल डबल, डबल आ गया तो मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp2, सिंगल सिंगल डबल, इसका भी क्या है sp2, इसका भी रहेगा sp2, देख लो बराबर है क्या sp2, इसको भी डबल बॉन्ड है तो इसका भी हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp2, मीन्स इन बेंजीन रिंग All carbons in benzene ring, all carbons are sp2 hybridized carbon. sp2 hybridized carbon. समझ रहे हो? तो इस तरह आपको अगर कार्बन की वैलेंसी
चारों वैलेंसी सिंगल बॉन्ड सेटिस्फाई होती है तो उस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3 हाइब्रिडाइजेशन। अगर कार्बन को एटलीस्ट वन डबल बॉन्ड है तो उस कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन होता है sp2 हाइब्रिडाइजेशन। अगर कार्बन को एक ट्रिपल बॉन्ड अटैच है तो उस कार्बन का वैलेंसी होता है sp हाइब्रिडाइजेशन। एंड अगर इस एग्जांपल में कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन CH2, इसमें देखो तो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा, sp2 रहेगा क्योंकि इसको डबल बॉन्ड है और इस साइड में जैसे कि हम दिखाएंगे हाइड्रोजन है 2H है हाइड्रोजन, इस साइड में भी H है ना, इसका भी क्या रहेगा sp2 रहेगा और इस कार्बन का रहेगा sp हाइब्रिडाइजेशन, क्या रहेगा sp हाइब्रिडाइजेशन। सो इज इट क्लियर हाइब्रिडाइजेशन कैसे असाइन करना है, तो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में इसके ऊपर और बहुत सारे एग्जांपल दूंगा, आप लोग सॉल्व करोगे ठीक है। और उसके बाद हम देखेंगे कि इसमें सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड क्या होता है, उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है, कैसे असाइन करना है, कैसे समझना है कि कौन सा बॉन्ड सिग्मा है कौन सा बॉन्ड पाई है, उसके बारे में हम जानकारी नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे ठीक है। थैंक यू।